नमः शिवाय। राम राम सभी को, जय श्री महाकाल। आपका संजीवनी योग चैनल में स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे वायरल बुखार, सर्दी जुकाम, निमोनिया, फेफड़ों में इन्फेक्शन और अस्थमा, सांस जैसी बीमारियों के बारे में इनको कैसे ठीक करें। आप लगातार वीडियो में बने रहें, अंत तक बने रहें, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। उससे पहले आप वीडियो में नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब करिए, साथ वाली बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिले और उसको आपको लाभ प्राप्त हो। लाइक भी करिए, शेयर करिए ताकि वो भी लोगों को इसका फ़ायदा मिले और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। इन्फेक्शन की बीमारियां इस तरह से कई बार हो जाती हैं कि हमारे फेफड़े खराब हो जाते हैं और एलर्जी किसी भी प्रकार की हो सकती है, किस तरह से भी हो सकती है। हवा से हो सकती है, खान पान से होती है, किसी को बीड़ी से हो जाती है, किसी को सिगरेट से, किसी को शराब से, किसी को तंबाकू से या किसी को खान पान से। कई तरीका हो सकता है एलर्जी होने का। वो एलर्जी हमारे फेफड़ों में, हमारी सांसों में, हमारे गले में जम जाती है और इस तरह से जम जाती है कि वो कफ का बलगम का रूप धारण कर लेती है। कई बार इन्फेक्शन इस तरह से फैल जाता है कि जब ये एलर्जी लंबे समय तक रहती है तो ये इन्फेक्शन में भी बदल जाती है और हमारे फेफड़ों का और हमारे हार्ट का ऑक्सीजन लेवल गिर जाता है। फेफड़ों में कफ जमने से, गले में कफ ज़्यादा जमने से फेफड़े जो हैं वो भारीपन हो जाता है, हमें सांस लेने में तकलीफ होती है। इनको ठीक करने के लिए हमें संजीवनी शक्ति का उपयोग करना पड़ेगा। इसके लिए हम संजीवनी शक्ति का उपयोग करेंगे। सबसे पहले बोलेंगे श्री गणेशाय नमः, फिर अपने गुरुदेव भगवान से आज्ञा लेंगे, अनुमति लेंगे, संजीवनी शक्ति प्राप्त करने का आग्रह करेंगे। हे देवादिदेव महादेव, आपको मेरा प्रणाम है। आपको साक्षी बना करके मैं इन्फेक्शन, फेफड़ों में इन्फेक्शन, सर्दी जुकाम, निमोनिया, वायरल बुखार, अस्थमा या सांस की बीमारी, इनमें जो भी कोई है उन्हीं का आप नाम लीजिए, नहीं है तो सभी का नाम लीजिए। मैं इनको संजीवनी शक्ति पाठ करके उपचारित करना चाह रहा हूँ। आप मुझे इसकी अनुमति प्रदान करिए, संजीवनी शक्ति प्रदान करिए, देवी सहायता और सुरक्षा प्रदान करिए। आपका धन्यवाद है। 5 बार ओम जूम सा बोलते हाथों को रब करें। ओम जूम सा, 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 ओम जूम सा। फिर हाथों को संजीवनी मुद्रा, इसको संजीवनी मुद्रा बोलते हैं। अब हाथों में संजीवनी शक्ति आ गई, अब इनको घनीभूत करना है, मतलब और ज़्यादा विस्तारित करना है। तो 5 बार ओम जूम सा बोलेंगे। ओम जूम सा, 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 ओम जूम सा। अगर ओम जूम सा जब ज़्यादा भी भूल जाए तो कोई चिंता वाली बात नहीं है। अब इन हाथों में आई हुई ऊर्जाओं से कहना है, मेरे हाथों में आई हुई दिव्य संजीवनी शक्ति, आपको मेरा प्रणाम है। मैं आपको ब्रह्मांड में प्रक्षेपित कर रहा हूँ, मतलब भेज रहा हूँ। आप वहाँ से अनंत गुना विस्तारित होकर के मेरे पास वापस आइए। मेरे तन, मन, मस्तिष्क, आभा मंडल, ऊर्जा चक्र, रोम रोम, हृदय सहित सभी अंगों, कुंडली सहित सभी शक्ति केंद्रों, 33 लाख से अधिक रोम छिद्रों में व्याप्त सूक्ष्म ऊर्जा केंद्रों और विशेषकर मेरे विशुद्धि चक्र के द्वारा मेरे गले में, सांसों में, मेरे थाइमस में और मेरे लघु विशुद्धि चक्र में और मेरे छाती के आगे पीछे अनाहत चक्र में, छाती के पीछे से अनाहत चक्र में के द्वारा मेरे भौतिक हृदय में, पेस मेकर में, सुरक्षा जाली में, वाल्व में, रक्त धमनियाँ और रक्त नलिकाओं और मेरी छाती फसलियों और फेफड़ों में फैल जाइए। उनकी सफाई करिए। वहाँ मौजूद ग्रह नक्षत्रों की दूषित ऊर्जाएं, वास्तु की दूषित ऊर्जाएं, तंत्र मंत्र की दूषित ऊर्जाएं, भूत प्रेत सहित ऊपरी बाधाओं दूषित ऊर्जाएं, शत्रु बाधा की दूषित ऊर्जाएं, पितृदोष की दूषित ऊर्जाएं, ऋण दोष की दूषित ऊर्जाओं सहित
मेरे फेफड़ों में, गले में, छाती फसलियों में बलगम दूषित ऊर्जाएं, खांसी की दूषित ऊर्जाएं, एलर्जी की दूषित ऊर्जाएं, इन्फेक्शन हो तो इन्फेक्शन की दूषित ऊर्जाओं सहित समस्त प्रकार की नकारात्मक ऊर्जाओं को, दूषित ऊर्जाओं को, बीमार ऊर्जाओं को, जमी हुई ऊर्जाओं को, जहरीली ऊर्जाओं को, सड़ी गली ऊर्जाओं को, यूज हो चुकी ऊर्जाओं को सहित समस्त प्रकार की समस्या उत्पन्न करने वाली, पीड़ा व दुख देने वाली, बीमारियां उत्पन्न करने वाली किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा को विखंडित करके उनका निष्कासन कर दीजिए, उनका पातालीकरण कर दीजिए, पाताल अग्नि में ले जाकर जलाकर भस्म कर दीजिए। पूर्ण सफाई के बाद मेरे तन, मन, मस्तिष्क, आभा मंडल, ऊर्जा चक्र, रोम रोम, हृदय सहित सभी अंगों, कुंडलिनी सहित सभी शक्ति केंद्रों और 33 लाख से अधिक रोम छिद्रों में व्याप्त सूक्ष्म ऊर्जा केंद्रों को ऊर्जित करिए, उपचारित करिए, स्वस्थ करिए, सुरक्षित करिए, सर्वोत्तम करिए और उनका पुनर्जनन करिए। विशेषकर मेरे विशुद्धि चक्र को ऊर्जित करिए, उपचारित करिए, स्वस्थ, सुरक्षित और सर्वोत्तम करिए। विशुद्धि चक्र का पुनर्जनन करिए। विशुद्धि चक्र के द्वारा मेरे गले में, मेरे गले की नसों में थाइमस में लघु विशुद्धि चक्र को ऊर्जित करिए, उपचारित करिए, स्वस्थ करिए, सुरक्षित करिए, सर्वोत्तम करिए, उनका पुनर्जनन करिए और मेरे विशुद्धि चक्र को बैलेंस कर दीजिए, उनके फंक्शंस को बैलेंस कर दीजिए। और मेरे छाती के आगे पीछे अनाहत चक्र में, छाती के पीछे से अनाहत चक्र में के द्वारा मेरे भौतिक हृदय की सुरक्षा जाली, पेसमेकर, वाल्व, रक्त धमनियाँ, रक्त नलिकाओं को और मेरे फेफड़ों को, मेरी छाती फसलियों को और थाइमस को ऊर्जित करिए, उपचारित करिए, उनका पुनर्जनन करिए, उन्हें स्वस्थ करिए, सुरक्षित करिए, उनके फंक्शंस को बैलेंस कर दीजिए और मेरी छाती फसलियों में और थाइमस में रोग प्रतिरोधक क्षमता मतलब इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर दीजिए और मुझे मेरे मन में उत्साह, उमंग और प्रफुल्लता उत्पन्न कर दीजिए। मुझे एक अभेद्य और इसके साथ ही आप ऑक्सीजन लेवल को सर्वोत्तम कर दीजिए, बैलेंस कर दीजिए। मुझे स्वस्थ और सुरक्षित बनाइए। मुझे एक अभेद्य दिव्य सुरक्षा कवच प्रदान करिए जिसमें प्रेम और प्रकाश के आने जाने का उचित मार्ग प्रदान करें। इस सुरक्षा कवच में मैं तन से, मन से, धन से स्वस्थ रहूं, सुखी रहूं, सुरक्षित रहूं और लोक कल्याण हेतु में सक्षम रहूं। इस हेतु मुझे तन से, मन से, धन से स्वस्थ, सुखी और सुरक्षित बनाए। आपका धन्यवाद है। अभी इन ऊर्जाओं को आप ब्रह्मांड में सिर के ऊपर से उछाल दीजिए और इन ऊर्जाओं को रिसीव करने के लिए आपको ओम जुम सा बोलते हुए 5 बार जप करना है। ओम जुम सा, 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 ओम जुम सा तथा। और जब ये ऊर्जाओं को आप ग्रहण करो तो भगवान शिव को धन्यवाद देना चाहिए, कहना चाहिए मेरे गुरुदेव भगवान शिव का धन्यवाद है और मेरा भी धन्यवाद करना चाहिए ताकि मेरा कोई भी कर्ज आप पर ना रहे। इस तरह से आप रोज करिए। आप धीरे धीरे महसूस होगा कि आपका इम्यूनिटी सिस्टम, रोग प्रतिरोधक क्षमता आपका बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, जिसका फायदा ये मिलेगा कि आपको दवाइयाँ जो आपको लग नहीं रही थी या बहुत कम धीरे काम कर रही थी वो बहुत तीव्रता से आपके वो दवाई असर करेगी, आपको आराम मिलेगा और आपकी ये अस्थमा की जो बीमारी है ये भी आपकी चली जाएगी। लेकिन ये तब तक करना है जिस तरह हम बीमारियां हो जाती हैं कोई तो तब तक दवाई लेते हैं जब तक हम ठीक नहीं हो जाते। उसी तरह ये ऊर्जा भी एक दवाई है, उसको भी उसी हिसाब से आपको लगातार करते रहना है। आज के लिए बस इतना ही। राम राम। आपका जीवन सुखी हो, यही हमारी कामना है। जय श्री महाकाल।